साथियों नमस्कार, एक बार फिर आपके बीच डॉक्टर जितेंद्र कुमार, फार्मासिस्ट, ट्रेनिंग मास्टर। साथियों आज हम आपके बीच बात करेंगे ब्यूटाड्रिल। साथियों ब्यूटाड्रिल एक कफ सिरप है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जानेंगे ब्यूटाड्रिल कफ सिरप है क्या, साथ ही साथ बेस्ट कंपोजिशन की बात करेंगे, यूजेस एंड बेनिफिट की बात करेंगे, साइड इफेक्ट, प्रिकॉशन, इंट्रैक्शन की बात करेंगे। साथियों सबसे खास बात है ये सेफ इन प्रेगनेंसी एंड लैक्टेटिंग या ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स। कहने का मतलब जो माएँ बच्चों को दूध पिलाती हैं, अगर उनको खांसी आती है, अगर इस सिरप को पिएंगे तो उनको बच्चों में जो है मिल्क के जरिए क्या होता है कि दवा जाती थी तो नुकसान कर सकती थी। तो बहुत से सिरप हैं जो नहीं पी सकते थे, लेकिन ब्यूटाड्रिल को जो है ऐसे केस में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। डोजेस, सेफ्टी इंफॉर्मेशन और एमआरपी की बात करेंगे। साथियों ब्यूटाड्रिल इज ए कफ सुप्रेसेंट, कहने का मतलब कफ सिरप है, कफ सुप्रेसेंट है, बेस्ड ऑन दी ऑक्सोमेमराजीन विदाउट प्रिस्क्रिप्शन टू क्लीन ड्राई इरिटेटिंग कफ, जैसे कि गले में खराश हो रही है, इचिंग हो रही है और खांसी बहुत आ रही है। और ये क्या होता है कि स्पेशली जैसे कि शाम को या रात को बहुत ज़्यादा आती है, कहने का मतलब स्पेशली इन इवनिंग एंड नाइट खांसी बहुत आ रही है। तो ऐसे केस में क्या है कि आप ब्यूटाड्रिल सिरप का इस्तेमाल करेंगे, तुरंत आराम मिल जाएगा। साथियों कंपोजिशन की बात करेंगे तो इसके अंदर ब्यूटामिरेट साइट्रेट 7.5 mg मिला है। साथियों ये देखिए, जब भी परचेज आप करेंगे इसमें मिला है ब्यूटामिरेट साइट्रेट 7.5 mg, इसका कंपोजिशन है। साथियों यूजेस एंड बेनिफिट की बात करेंगे तो जैसा कि डिस्क्रिप्शन में बताया है कि कफ सुप्रेसेंट है, कहने का मतलब है चाहे जैसी खांसी हो उसको ठीक कर देता है, खांसी को दबा देता है। सूखी खांसी है, गीली खांसी है, स्पेशली जो एलर्जिक खांसी है जैसे कि रात में आती है या इवनिंग को आती है, तो ऐसे केस में ब्यूटाड्रिल को इस्तेमाल करेंगे, तुरंत आराम मिलेगा। साथियों एक और बहुत अच्छा बेनिफिट बताऊंगा। प्रेग्नेंट महिलाएं क्या है कि बहुत से हमारी वीडियो में कमेंट आते थे कि कोई कफ सिरप होता था तो उसमें पूछते थे कि ये हम पी सकते हैं कि प्रेगनेंसी है। तो साथियों ऐसे केस में क्या है कि अगर प्रेगनेंसी है या जो माएँ अपने बच्चों को दूध पिलाती हैं, लैक्टेटिंग या बेस्ट फीडिंग मदर्स होती हैं जो फीड कराती हैं, तो ब्यूटाड्रिल कफ सिरप का इस्तेमाल कर सकती हैं अगर उनको खांसी आती है, और कोई साइड इफेक्ट नहीं करेगा, कोई नुकसान नहीं करेगा, बच्चे पे किसी तरह का असर नहीं पड़ेगा। तो ये प्रेगनेंसी में भी इसको सिरप को दिया जा सकता है और बेस्ट फीडिंग मदर्स को भी ये जो है सिरप दिया जा सकता है। साथियों साइड इफेक्ट की बात करेंगे तो इसमें कुछ क्षणिक साइड इफेक्ट हैं, जैसे कभी कभार स्किन में रैशेस और इचिंग होने लगती है, चक्कर ऐसा महसूस होगा पर होता नहीं है, क्षणिक होता है, डायरिया होने के चांस होते हैं, ड्राउजीनेस एंड नोजिया मतलब सुस्ती आती है, एकदम जो है जमुआई टाइप की आने लगती है। तो इस तरह की ये दिक्कत होती है। साथियों प्रिकॉशन एंड वार्निंग की बात करेंगे तो जब भी डॉक्टर या फार्मासिस्ट के पास जाते हैं, अगर कोई पहले से दवा खा रहे हैं या कोई बीमारी है तो तुरंत बताएं, ताकि डॉक्टर अपने विवेक से जो है दवाई को लिख सके। साथियों इसमें अगर आपने इस कंपोजिशन को कभी पिया है ब्यूटामाइरेट साइट्रेट और आपको नहीं सूट किया है, कहने का मतलब आप एलर्जिक हैं, तो इस सिरप का इस्तेमाल ना करें, अदरवाइज इस्तेमाल कर सकते हैं। साथियों इंट्रैक्शन की बात करेंगे, अगर आप पहले से कोई दवा ले रहे हैं या कोई बीमारी है तो डॉक्टर को जरूर बताएं, क्योंकि इंट्रैक्शन होने के चांस होते हैं। तो जैसे कि आयुर्वेदिक कोई सप्लीमेंट ले रहे हैं या विटामिन कैप्सूल ले रहे हैं तो उसके साथ इसका सेवन ना करें, अदरवाइज इसको सेवन कर सकते हैं ब्यूटाड्रिल। साथियों डोजेस की बात करेंगे तो एज प्रिस्क्राइब बाय फिजिशियन और डॉक्टर, अदरवाइज अगर खांसी आती है एडल्ट में है तो 7.5 ml मॉर्निंग एंड इवनिंग दिन में 2 बार लेना है, 1 से 1.5 चम्मच इसका सेवन करना है। साथियों सेफ्टी इंफॉर्मेशन की बात करेंगे तो इसको स्टोर इन ए कूल प्लेस एंड ड्राई प्लेस, प्रोटेक्ट फ्रॉम लाइट। साथियों और ये 100 ml का सिरप है। साथियों मेडिले फार्मास्यूटिकल कंपनी का सिरप है, 129 रुपये का सिरप है। ये देखिए साथियों 129 रुपये का सिरप है, मेडिले फार्मा का सिरप है। ब्यूटाड्रिल सभी केमिस्ट की दुकान पे आसानी से मिल जाएगा। साथियों ये इसका बॉक्स है, ये इस तरह का ये जो है सिरप है। साथियों तो साथियों इसी के साथ विराम देंगे। किसी तरह की क्वेरी है आप हमें जरूर कमेंट करें, साथ ही साथ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। साथियों नमस्कार।